मैं आपका खान सामा सदफ वेलकम करता हूं IFN हिंदी पर। एंड इफ़ यू वांट डेली अपडेट्स मसालेदार रेसिपीज़ के तो बेल आइकन पर क्लिक करो एंड गेट रेगुलर अपडेट्स। आज हम बनाएंगे पाव भाजी। अगर बॉम्बे आए और पाव भाजी नहीं खाया तो क्या खाक बॉम्बे आए। तो आज इस किचन में हम सेम फ्लेवर रिक्रिएट करेंगे और वो जो यमी फ्लेवर जो वहाँ बनता है वो घर पे कैसे बनेगा ये ट्राई करेंगे। गैस ऑन। कुछ अटर पटर नहीं, सिर्फ बटर। नाइस। चले जी, बटर मेल्ट हो गया। नाउ एक बड़ा अनियन फाइनली चॉप्ड और जिंजर गार्लिक, 1 टीस्पून जिंजर, 1 टीस्पून गार्लिक। साथ में लेट्स पुट सम चिलीज, ग्रीन चिली। सौते अनियंस को नाइसली सौते करना है ताकि वो ट्रांसलूसेंट हो जाए। प्याज अच्छे से सौते हो चुका है। अब इसके अंदर हम डालते हैं मसाला, थोड़ा उसको भी भून लेते हैं। हल्दी 1/2 टीस्पून, मिर्च ऑफ कोर्स 1/2 टीस्पून, थोड़ी पाव भाजी मसाला अभी डालूंगा 1 टेबलस्पून। इसको लाइटली वापस से आधा मिनट 30 सेकंड तक पका लेते हैं। एंड नाउ ये है मेरे पास बॉइल्ड वेजिटेबल्स, वट एवर वेजिटेबल यू लाइक आप उसको ले सकते हैं। मैंने यहाँ लिया है गोभी, गाजर, फ्रेंच बीन और मटर। इसको बॉईल किया एंड मैश कर दिया। वापस से इसको हल्का सा मिला लेते हैं। एंड पोटैटो 1 कप बॉइल्ड एंड मैश्ड। इसके साथ में जाएगा थोड़ा टमाटर। इसको अच्छे से नाइसली मिला लेना है। एंड नाउ विल पुट हरी शिमला मिर्च आधा कप। अब थोड़ा सा इसमें और मैं डालूंगा पाव भाजी मसाला, 1/2 टेबलस्पून पाव भाजी मसाला। सो लेट्स, जितनी जान है सब लगा देनी है। अब किचन की आन बान शान, नमक स्वाद अनुसार। चले जी, भाजी अच्छे से मिक्स हो गई है। एट दी एंड थोड़ी सी ताजगी फ्रेशनेस के लिए हम डालेंगे इसमें फ्रेश धनिया पत्ता। ओके, नाउ लेट इट कुक। भाजी ऑलमोस्ट रेडी है। इसको एंड करेंगे 1 टेबलस्पून लेमन जूस। ये फ्रेश लेमन जूस है, तो यूज फ्रेश लेमन जूस। थोड़ा इसको वापस से मिक्स। चले जी, भाजी डन, पाव डन। अब खाते हैं पाव। चले जी, पाव भाजी डन। अब इंजॉय करिए। बॉम्बे, मुंबई, कुछ भी बोले, सबकी याद ताज़ा करिए। एंड ऑफ कोर्स रेसिपी तो पसंद आई होगी। सो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। और हाँ, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें।